पुरोसिया, चाडी, फलोदी, पोकरण से लेकर शेरगढ़ आसपास के क्षेत्रों के लिए आज भी मध्यम, कहीं कहीं जगहों के लिए मध्यम से तेज और मूसलाधार बारिश का दौर लंबा चलने की संभावना है। दोपहर के वक्त इन क्षेत्रों के लिए अधिक बारिश हावी रहेगी। रात्रि के दौरान भी गतिविधियां रहेगी, जिसे राजस्थान के दक्षिणी, पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान के शेरगढ़, जोधपुर, पाली, वाइद, रानी, सिरोही के इलाके, अबू रोड, भीनमाल, जालोर, बालोतरा, सराना, सांचौर के क्षेत्र, बाकासर,